Hello and welcome student, this is Arif sir. Today I am going to teach literature of class 6 and this is our chapter 5 and the name of chapter The Treasure Seekers 2. Okay. Before teaching this chapter I would like to tell you something that if you are watching my video please drop your name in the comment box because we are going to take your attendance every day. Okay. This is very mandatory and we are making videos for you not for us. So please be serious with the study, okay? I request you, please drop your name in the comment box, okay? The Treasure Seekers 2, okay? We had already read the first part of this chapter, okay? Chapter 4. Chapter 4 was the first part of the Treasure Seekers. And in that chapter, we had understood about the boys, familiar boys and girls, okay? Okay? And they were, in that chapter, they were trying to do to get treasures, and in this chapter they are doing this. Okay, let's begin our chapter. And in this chapter there are some word meanings I have written on the board. You can see. Okay, the first is knickerbockers, that means half pants. Okay, parchment, that means dried animal skin as paper for writing. Okay, concealment, that means hiding. Sneaker, that means disrespectful way. And borrow, that means to dig a hole. Okay, let's begin chapter 5 though. When we had agreed to dig our treasures, we all went down the garden and found a place in a big round flower bed where the ground was soft. We thought we had made a smaller hole to begin with. We dug and dug and dug, and it was jolly hard work. We got very hot digging, but we found nothing. इन द प्रीवियस चैप्टर क्या होता था कि उसमें मतलब कि वो भाई बहन थे वो लोग क्या कर रहे थे, उनको सीकर्स चाहिए था, खजाने चाहिए था. वो लोग बहुत ट्राई कर रहे थे, उनको सब लोग अपने अपने आइडियाज को बता रहे हैं, दूसरे के साथ शेयर कर रहे हैं. तो उनका उनमें से एक आइडिया उन लोगों को काफी अच्छा लगता है. वो आइडिया क्या था कि हम लोग क्या करें, डिग अ होल करें, यानी कि होल करके यानी कि गड्ढे करके खजाने उसमें से निकालें. बट दे डोंट नो के वेयर इज अ ट्रेजर. सो दे आर ट्राइंग इन दिस चैप्टर. तो लोग क्या करते हैं, सब लोग जाते हैं एक गार्डन में, छोटा सा गार्डन में जाते हैं. वहां पर एक फ्लावर होता है, वही फ्लावर पे वो लोग कोशिश करते हैं यहीं पर से शुरू किया जाए, यानी यहीं पर डिग होल किया जाए. तो वो लोग डिग करना स्टार्ट करते हैं. तो बहुत मतलब उसको मतलब डिग करते रहते हैं, लेकिन काफी मतलब नीचे जाने पर काफी गर्म, उन्हें मेहनत कर रहे हैं तो काफी उनको गर्मी लग रही थी, उनको स्वेटिंग भी होने लगा था. तो फिर वो क्या होने लगे कि थक गए और फिर भी उन लोग को कुछ मिला नहीं. Presently, Albert next door looked over the wall. We do not like him very much, but we let him play with us sometime. Albert is always very tidy. He wears fairly collars and well-led knickerbockers. I can't think how she can be here too. तो वो लोग बता रहे हैं, मतलब जो राइटर है वो बता रहा. The writer is a Nesbitt. Okay. तो बताता है कि जब हम लोग वहां पर होल कर रहे थे तो वहां पर हम लोगों ने एक मतलब अल्बर्ट का पड़ोस में नेक्स्ट डोर वाले अल्बर्ट थे, यानी पड़ोस में बगल वाले ही क्या थे, उनके नेबर्स थे. ओके, तो अल्बर्ट नाम का एक आदमी था. वो बताता है वो लोग कि मतलब हम लोग अल्बर्ट को ज्यादा पसंद नहीं करते थे, लेकिन फिर भी कभी कभी वो अल्बर्ट जो था वो हमारे साथ खेलता था. वो हाफ पैंट पहने हुआ था, गला में एक मफलर लगाए हुए था. पता नहीं वो कैसे मतलब उस टाइम गर्मी के मौसम में ऐसा क्यों पहना रहता था और कैसे वो फील करता था. मैं उसे देख रहा था, वो भी दरवाजे से हम लोग को देख रहा था कि आखिर ये लोग देख क्यों कर रहे हैं. सो वी सेड हेलो एंड ही सेड हेलो, व्हाट आर यू अप टू, वेयर वी आर डिगिंग फॉर ट्रीज़र, सेड एलिस. एंड एंशिएंट पार्चमेंट रिवील्ड अस टू अस एंड प्लेस ऑफ कंसीलमेंट. Come over and help us. When we have dug deep enough, we shall find a great pot of a ready kali for full of gold and precious jewel. तो वो बोलता है राइटर कि मैंने उसे, हम लोगों ने उसे हेलो कहा, वो भी हेलो कहा, लेकिन पूछा तुम लोग यहाँ पर क्या कर रहे हैं. तो जो मेरी बहन है एलिस, वो एलिस बताती है कि हम लोग यहाँ पर डिग कर रहे हैं, होल कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर हम लोग को पता चला है कि यहाँ पर बहुत पुराने जमाने का जो कंसीलमेंट खजाना है. तुम आओ यहाँ पर, हमारी हेल्प करो. अगर हम लोग उस ट्रेजर्स को मिले, हम लोगों को ट्रेजर्स मिलेगा तो हम लोग तुमको उसमें से कुछ पार्ट देंगे.
Albert next to only singled and said, "What silly nonsense. Albert cannot play properly at all. It is very strange because he was very nice." तो वो अल्बर्ट बोलता कि ये कैसे बकवास है, ऐसा हो नहीं सकता है. अल्बर्ट मतलब अच्छा नहीं था, खेलने वाले पे अच्छा नहीं था, लेकिन वो एक तरह अच्छा आदमी था. ओके, अल्बर्ट क्या था, अच्छा आदमी था. सो ऑस्वाल्ड सेड, "कम एंडी, देन यू शैल सी द ट्रेजर्स व्हेन वी हैव फाउंड, बट आई डोंट लाइक डिगिंग एंड आई एम जस्ट गोइंग इन माय टी. कम अलोंग एंड डिग, देयर्स गुड बॉय." एलिस सेड, "यू कैन हेल्प अस बाय स्पेड, इट्स मच द बेस्ट." तो ऑस्वाल्ड बोलता, हम सब में से एक ऑस्वाल्ड भी भाई होता, हम सब भाई बहन में से. तो ऑस्वाल्ड बोलता है कि आओ ना, आओ हमारी हेल्प करो, हम लोग क्या देंगे, अगर हम लोग मिलता है ट्रेजर्स तो हम लोग तुम्हारे साथ भी शेयर करेंगे. तो बोलता है क्या अल्बर्ट जो था, वो बताता है कि नहीं नहीं मुझे नहीं पसंद, मुझे मतलब कि मेहनत करना अच्छा नहीं लगता, मैं डिंग नहीं करूंगा, मैं चला अपना, मतलब टाइम हो गया मेरे टी पीने का, टी लेने का टाइम हो गया, मैं जा रहा हूँ टी पीने. ओके, तो उसके बाद बोलती है एलिस, बोलती है कमन आओ ना हमारे साथ, हम हमारी हेल्प करो, मेरे पास स्पैड भी है गड्ढे करने के लिए, स्पैड भी है, तुम आओ. शो ही कैम अलोंग एंड डग, आई एक्सपेक्ट वी शैल हैव टू मेक अ टनल, ऑस्वाल्ड सेड, टू रीच द रीच ट्रेजर. सो ही जंप्ड इनटू द होल एंड बिगन टू डिग ऑन ए साइड. After that, we took in a turn and dig the tunnel. And Pinch, our dog, was most useful to scraping earth of the tunnel. It does big feet and back feet when you say rats and dig a front of horns and burrows with the nose and well. तो आया, वो हमारी बात सुनने के बाद आया मेरे पास और मेरे करने लगा, तो मेरे मतलब भी वो बोल करने लगा. तो ऑस्वाल्ड बोला, ऑस्वाल्ड क्या बोलता था, ऑस्वाल्ड बताता है कि हम लोग को अगर ज्यादा खजाना चाहिए तो हम लोग को ज्यादा मेहनत करना होगा. तो ऑस्वाल्ड एक तरफ ये वो था, अल्बर्ट मतलब कि ये डिग कर रहा था एक तरफ, ऑस्वाल्ड ऑस्वाल्ड ने क्या कर रहा था, मतलब डिग करने लगा था, काफी मेहनत वो लोग कर रहे थे. उनका एक कुत्ता था पिंचर, पिंचर नाम का उनका एक कुत्ता था, डॉग था, वो भी हेल्प करता था, क्योंकि जितने भी गड्ढे हो जाते थे, स्क्रैप जितने भी उसमें निकलते थे, वो क्या करता था, अपने पैरों से ऐसे करके स्क्रैप को किनारे करता था. तो ये इस तरह से वो लोग बहुत मेहनत करते थे. एट द लास्ट टनल वाज नियरली ए लॉन्ग यार्ड एंड बिग इनफ टू क्रीप अलोंग द फाइन ट्रीज़, इफ ओनली द हैड बीन लॉन्गर. नाउ अल्बर्ट टर्न टू गो एंड डिग, बट ही फाउंड इट. उसके बाद क्या होता है, वो लोग एक टनल टाइप का बनाते हैं, काफी गहरा जगह बनाते हैं, लेकिन कुछ मिलता नहीं है. फिर भी अल्बर्ट बेचारा मेहनत करता है, अल्बर्ट दूसरे साइड चला जाता है. It's quite easy, Alice said. You just crawl in the dig and with your hand, and when you come out, you can scrap out the poker dug and spade. You won't notice being dark in the tunnel if you shut your eyes tight. We have found, except Dora, she don't like. Dora फिर क्या बोलती है कि आसान है ये सब काम, क्या है आसान है. एलिस बोलती है, एलिस क्या बोलती है, काम आसान है, कुछ करना नहीं है, हम लोग को बस अपने हाथों से ऐसे ऐसे करना है, हटाना है, मतलब वहां से सॉइल को हटाना है, डिग करना है, तो आराम से एक टनल बन जाएगा, वो डार्क हो सकता है. टनल क्या होता है, डार्क हो सकता है. तो फिर उस पर क्या बोलती है, डोरा बोलती है कि हाँ टनल डार्क हो सकता है, अंधेरा हो सकता है, क्योंकि जितना गहरा होगा, लेकिन हम लोग को अपनी आंखों को मतलब टाइट करके देखना होगा कि हमारे मतलब कि हमारे नजर में कुछ आ रहा है कि नहीं, कुछ फीचर्स आ रहा है कि नहीं आ रहा. Okay. I don't like worms either. Albert next said this and remembered how he picked a fat red and black worms at his finger and threw it Dora only the day before. So he put him. तो उसके बाद क्या बोलता है, अल्बर्ट वैसे करता है तो ये डिग करता है, तो उसको मतलब एक इंसेक्ट मतलब ये मिल जाता है, ठीक है, वर्म्स मिल जाता है, कीड़ा मिल जाता है जो रेड कलर का होता है, रेड ब्लैक कलर का होता है, वो निकाल कर उसको फेंक देता है बाहर डोरा के पैरों के पास, फेंक देता है. डोरा क्या होता है, काफी मतलब गोल हो गया था, 1 फीट यार्ड, ओके, एंड मास्ट 1 यार्ड का वो हो गया था एक गोल. तो बताता है अल्बर्ट की मुझे मतलब ये वर्म्स जो अच्छे नहीं लगते हैं, वो फेंकता है बाहर निकाल करके डोरा के पैरों के पास. So we let him get in the first and his head sticking out in the hole and rest of his stomach. फिर उस बेचारा वो अल्बर्ट तो थक गया था, वो बोला कि मुझे बाहर आने दो, और बाहर आकर तो मैं अपने बूट्स को पहनूंगा, अपने बूट्स से क्या करूंगा, होल करूंगा, क्योंकि मुझे बहुत परेशानी हो रही है. तो वो लोग आपस में, वो लोग बता रहे हैं, जो राइटर बता रहे हैं, हम लोग आपस में बात किए कि चलो उसको बाहर आने देते हैं और उसको बूट पहनने के लिए बोल देते हैं. नाउ डिग इट विथ बूट्स, said Oswald and Alice to gas to hold the pinchers. He had the digging again in another minute, and perhaps it would be comfortable for Albert if pinchers through the mold of his eyes. उसके बाद क्या होता है कि वो बूट पहन करके नीचे जाता है, फिर से करना स्टार्ट करता है, वो बोल करना स्टार्ट करता है Albert. तो वहां पर जो पिंचर होता है उसका डॉग, उसका ऑस्वाल्ड का डॉग, ऑस्वाल्ड बोलता बताता है कि पिंचर हमारी हेल्प करेगा, तुम्हारा पिंचर तुम्हारी हेल्प करेगा. इसको तो क्या होता है ना कि ऐसे बार बार वो तो उसमें से मिट्टी को फेंकने में अल्बर्ट मिट्टी फेंकते फेंकते क्या होता है कि पिंचर के आंख में दोबारा मिट्टी चला जाता है.
You should always try to think these little things. Thinking of the other people's comfort make your day. Alice held pictures and shouted, "Kick Daily with your feet and you are wrong." उसके बाद गुस्सा हो जाता है ऑसवर्ल्ड, क्या होता है गुस्सा हो जाता है, तो अल्बर्ट को बोलता है कि अल्बर्ट तुमको सोचना चाहिए कि क्या मतलब तुम कुत्ते के आंख में ये फेंक दे रहे हो, तुम देख कर थोड़ा काम करो। बोलता है कि हाँ अपने कुत्ते को थोड़ा सा किनारे कर दो। तो ऑसवर्ड क्या करता है डॉग को थोड़ा से ठीक कर देता है, थोड़ा सा लात मार के उधर किनारे कर देता है। फिर क्या होता है, सो अल्बर्ट नेक्स्ट डोर बिगेन टू डिग विथ हिज फीट एंड स्टूड ऑन द ग्राउंड ओवर हिम वेटिंग एंड ऑल लुकिंग एट हिम गेव वे एंड ट्रम्बल्ड टुगेदर इन अ हीप व्हेन वी गॉट अप देयर वाज अ लिटिल स्वेल ऑफ होलो where he had been standing and Albert next to was underneath stuck very fast because the roof of the tunnel had tumbled into him. He is an horribly unlucky boy to anything to do with us. फिर बहुत देर हो गया, मतलब अल्बर्ट बहुत बेचारा मेहनत कर रहा था। वो राइटर बताता है कि वो बहुत मेहनत करते करते काफी इतना बड़ा होल कर दिया था कि मतलब हम लोग वहां पर खड़े होकर हम लोग देख रहे थे अल्बर्ट कर रहा था, तो वहां पर काफी होल हो गया था। इतना बड़ा होल हो गया था कि होल के अंदर अल्बर्ट था, जो काफी मतलब अजीब तरह का लग रहा था कि यानी इतना उसके ये शोल्डर तक ये वहां पर एक होल कर दिया था अल्बर्ट, तो वहां तक था जिसमें बेचारा अल्बर्ट काफी अजीब तरह का लग रहा था। मुझे उस पर थोड़ा सा अफसोस भी हो रहा था, ठीक है, क्योंकि वो काफी नीचा है और ऐसा तरह का ऐसा ड्रामिक और अनलकी बॉय की तरह वो लग रहा था कि जैसे कुछ बॉय होते हैं ना जो कुछ कर ही नहीं पाते, क्योंकि उसके हाथ और पैर नीचे थे और उसका सिर्फ हेड क्या था ग्राउंड के ऊपर था। इतना बड़ा वो अल्बर्ट क्या किया था एक होल कर दिया था। इट वाज ड्रीटफुल द वे ऑफ द क्राइड एंड स्क्रीम वी वुड हैव अ डग विद द ऑल राइट इनफ इन दिस टाइम बट स्क्रीम्ड सो मच एफर्ट द पुलिस वुड कम सो डिकी क्लिम्ड ओवर द वॉल एंड टू टेल द कुक टू द अल्बर्ट नेक्स्ट डोर अंकल्स दैट हैड बीन बराइड बाय मिस्टेक एंड कम ऑन द हेल्प हिम टू डिग आउट। तो अल्बर्ट बोलता है कि ये बहुत अजीब तरह का हो रहा है क्योंकि मैंने इतना बड़ा होल कर दिया, अभी तक कुछ मिला नहीं और मुझे डर लग रहा है कि कहीं पुलिस आ जाएगा तो पुलिस हम लोग से पूछेगा कि इतना बड़ा होल क्यों कर किए हो तुम लोग, हम लोग पकड़े जाएंगे। तो वहां पर ऑसवर्ल्ड होता है, ऑसवर्ल्ड है डिक्की, डिक्की वो क्या करता है वहां पर वॉल होता है, वॉल के पर चढ़ जाता है और वॉल पर चढ़ करके बोलता है डरो मत, क्या करेंगे ना हम जब पुलिस आएगी, तो पुलिस आएगी तो हम लोग बोलेंगे उससे कि ये आदमी इस यहाँ इस होल में गिर गया है और हम लोग इसके बचाने की निकालने की कोशिश कर रहे हैं। तो इस तरह से डिक्की उसको अल्बर्ट को बताता है कि तुम डरो नहीं, वो आएगा पुलिस तो हम लोग उसको ऐसे बोलेंगे। ओके, प्रेजेंटली डिक्की कम बैक विद द अल्बर्ट नेक्स्ट डोर अंकल। ही वाज लॉन्ग लेग्स एंड हेयर फिट टाइट एंड फेस ब्राउन, ही हैज अ सी एंड बट द राइट लुक आई लाइक। उसके बाद डिक्की आता है उसके पास, अल्बर्ट के पास डिक्की आ जाता है, नजदीक में ही आ जाता है। जो डिक्की कैसा था, डिक्की भी चल लंबा लड़का था, उसके हेयर स्ट्रेट हेयर थे, गोरा चेहरा था, लेकिन वो क्या करता था उसको बुक्स लिखने की आदत थी। पहले प्रीवियस चैप्टर में हम लोग बात कर चुके हैं कि क्या था वो डिक्की जो था वो बुक्स राइट कुछ कुछ मतलब लिखता था, पहले उसने ऐसे लिख लिख कर बेचा भी था। ही टोल्ड हिज नेफ्यू टू स्टॉप कॉलिंग सो अल्बर्ट स्टॉप हिज प्रॉमिस टू बी प्रोटेक्टेड एंड इफ एग्रीबल टास्क सेड अल्बर्ट नेक्स्ट डोर अंकल रबिंग हिज हैंड एंड लुकिंग हिज होल एंड अल्बर्ट्स हेड अगेन। उसके बाद क्या होता है कि वहां पर एक और आदमी उसका नेफ्यू होता है, तो वो बोलता है कि रुक जाओ, तो अल्बर्ट रुक जाता है और मतलब थक जाता है, इसलिए अल्बर्ट को रोकने के लिए बोल दिया था। अल्बर्ट अपने हाथों का इंतजाम करता है और वो बेचारा काफी थक गया था। माइंड योर कीप एंड स्टिल ही सेड आई माइट चंक ए बाइट ऑफ द स्पेड देन आफ्टर ए व्हाइल सेड आई कन्फेस दैट आई एम एब्सोल्युटली इनसेंसिबल टू द ड्रामेटिक इंटरेस्ट एंड सिचुएशन माय परिस्थिती इज एक्साइटेड आई वुड लाइक टू नो दैट हाउ माय नेफ्यू हैपेंड टू बी अलाइव But don't tell me you are rather not, I suppose no force was used. तो उसको रोकने के लिए बोल देता है, तो अल्बर्ट बोलता है कि मैं थक गया हूँ लेकिन क्या तुम लोग मत मुझसे इतनी मेहनत करवा रहे हो। तो वो लोग बोलते हैं कि घबराओ नहीं, हम लोग कन्फेस करते हैं कि हम लोग गलती कर किया रहे हैं, तुम्हारे साथ गलत कर रहे हैं, लेकिन घबराओ नहीं, प्रीजर्स मिलेगा तो तुमको भी उसमें से कुछ पार्ट मिलेगा, तुम इसके लिए टेंशन मत लो। ओके, ओनली मोरल फोर्स दैट, और वो बोलता था अल्बर्ट इसको बरेट करने इसको बोलने में क्या हो रहा बहुत मेहनत लग रहा। तो क्या बोलती है एलिस, बोलती है यहाँ पर कि ओनली मोरल फोर्स, थोड़ा बहुत ही फोर्स लग रहा। दे यूज्ड टू टॉक अ लॉट ऑफ मोरल फोर्स एंड हाई स्कूल वेयर वी सी वेंट एंड इन केस यू डोंट नो व्हाट इट मींस आई विल टेल यू दैट मेकिंग पीपल टू डू व्हाट आई वांट टू जस्ट एंड बाय स्लैगिंग देम एंड लाफिंग एट देम एंड प्रोमिसिंग देम थिंकिंग इफ दे आर गुड। तो बताती है एलिस क्या बोलती है कि थोड़ा बहुत मेहनत लग रहा, क्योंकि मेहनत तो ज्यादा मेहनत तो उस टाइम लगता था जब हम लोग स्कूल जाते थे, स्कूल में हम लोग को काफी मेहनत करना पड़ता था, ठीक है, स्कूल में हम लोग मेहनत करते थे, मेहनत करने के बाद मतलब कि वो होता था एक मेहनत जो हम लोग के लिए काफी हार्ड लगता था,
लेकिन ये एक मोरल मैन ये है फोर्स है यहाँ पर। तो उसके बाद बताते हैं वो लोग क्या बताते हैं कि हम लोग क्या कर रहे हैं, उसको देख करके काफी हंस रहे थे और मतलब कि अच्छा नहीं लग रहा था हम लोग को। ओनली मोरल फोर्स के सेड अल्बर्ट नेक्स्ट डोर पे हम कर रहे। तो अल्बर्ट नेक्स्ट अल्बर्ट क्या बताता है कि थोड़ा सा सिर्फ मोरल फोर्स यहाँ लग रहा है। वेल डोरा सेड आई एम वेरी सॉरी इट हैपेंड टू अल्बर्ट, आई रेदर हैड बीन द ऑफ ऑन ऑफ अर्श एंड आई वाज माय टर्न go into the tunnel, only I don't like one, so let me off, you see we were digging for treason. उसके बाद डोरा बोलती है कि घबराओ मत, मुझे माफ करो, अब मेरा टर्न है अल्बर्ट, तुम बाहर निकल जाओ, अब मेरा टर्न है, मैं क्या करूंगी, बोल करूंगी, लेकिन मुझे उनसे डर लगता है, यानी कीड़ों से डर लगता है, तुम उसको किनारे कर देना, अगर वो तुमको दिखे तो तब मैं मतलब आऊंगी और अपने टर्न मतलब उसका टर्न आ गया था, वो काम करेगी। Yes, said Alice. I think we are just coming to the underground passage and secret hall. When the tunnel fell in the Albert, he is so unlucky and sighed. The next door began to scream again, and Uncle wiped his face. And उसके बाद वो निकलता है, Albert निकलता है बेचारा, पूरा पसीने से भीगा होता है, अपने face को पोंछता है, और उसके अंदर Alice जाती है ठीक करने के लिए। वो निकलता है Albert with the safe handkerchief और अपने पॉकेट से हैंडकरचीफ निकालता है, यानी रुमाल को निकालता है, अपने फेस को पोंछता है, एंड इज सीन स्ट्रेंज प्लेस एंड हैंडकरचीफ, बट ही हैज द कोट एंड वेस्ट कोट। लेकिन वो जो अपना हैंडकरचीफ रखा था, यानी हैंडकरचीफ जो ये रुमाल था, कुछ अजीब जगह पे रखा था, वो तो पहले हाफ पैंट पहना हुआ था और कोट भी पहना था, कोट के अंदर वेस्ट कोट भी पहना था, उस वेस्ट कोट में उसने क्या रखा था, वो हैंडकरचीफ मतलब निकाला अपने पैंट से, ट्राउजर से निकाला, वापस रखा उसमें, एंड डिगिंग इट्स वॉन्ट, सो आई सपोज आई ही वॉन्टेड टू हैंडकरचीफ हैंडिंग digging in the warm work. वो बेचारा काफी थक गया था। Now this is our last paragraph, okay student? And in this paragraph there are some word meanings I written on the board. First of all, I am going to explain these word meanings, then I will explain rest of the chapter, okay? The mold, that means soil, protracted, that means talking a long time, okay? And agreeable task, a task which one agrees to do. And slanging, using angry and hurtful language, okay? He heard Albert next door stop and couldn't proceed further in the matter. So Albert stopped screaming and presently his uncle finished digging out. He was sad, how sorry we are. But Albert next door wouldn't say a word to us. He was most awfully sick, thinking he had been one by it. And when it might just a well have been of us. वो लोग बताते हैं कि मतलब अल्बर्ट को हम लोग बोले कि तुम बहुत मेहनत कर रहे हो, ये कर रहे हो, तो अल्बर्ट तो उस वक्त काफी गुस्सा था, बैठ चिल्ला रहा था, फिर थोड़ी देर के बाद शांत हो गया था, हम लोग को लगा कि वो बहुत मेहनत कर रहा इसलिए थोड़ा सा गुस्से में, तो वो शांत हो गया। So you are digging for treasure, said Albert. तो अल्बर्ट बोला हम लोग से कि मुझे मालूम है कि तुम लोग क्या कर रहे हो, ये ट्रेजर्स के लिए तुम लोग यहाँ पर डिगिंग कर रहे हो, ओके। Wiping his face again in the office, अपने फेस को वो पोंछता है। Well, I fear that your chance of success are small. I have made a careful study in the whole subject. What I don't about buried treasures is not worth knowing, and I never knew more than the one coin buried in one garden. That is generally hollow. What in that? तो वो बोलता है, Albert बोलता है अपने फेस को पोंछते हुए handkerchief से, यानी कि और क्या बोलता है वो कि कि मुझे मैंने इसके बारे में पढ़ा है कि यहाँ पर ये वहाँ यहाँ पर गड़े हुए हैं ट्रेजर्स, लेकिन पढ़ा हुआ, लेकिन उसके पढ़ने से ये नहीं मालूम चलता है कि ये सच में है। मुझे लगता है कि तुम लोग अपना टाइम वेस्ट कर रहे हो और साथ साथ मेरा भी टाइम वेस्ट कर रहे हो, तो तुम लोग को नहीं चाहिए कि यहाँ पर इधर उधर डिग करना। तो ऐसा हो भी सकता है कि यहाँ पर गार्डन है तो कहीं से एक दो क्वाइन निकल सकते हैं, लेकिन यहाँ पर ट्रेजर्स हो दिस इज नॉट पॉसिबल, ओके, ये अल्बर्ट बोला। He pointed to someone signing in the and Volo had just dragged Albert's password picked up. It was a half crown. We looked at each other speechless with surprise and delight like in books. उसके बाद वो लोग निकालते तो देखते हैं अल्बर्ट को नजर आता है कुछ मतलब ब्राइट कोई मटेरियल नजर आता है, तो उस मटेरियल को जब निकालता है तो निकालता है पासवर्ड उसको निकालने में हेल्प करता है, तो वो लोग शॉक हो जाते हैं कि जरूर ये वही चीज है, सब लोग स्पीचलेस एकदम साइलेंट कोई कुछ नहीं बोलता है। फिर वो लोग एक दूसरे का फेस देखते हैं, वो लोग फिर समझ जाते हैं कि ये वही ट्रेजर्स है। Well, the luck is all event. Albert's next door uncle, let's see the five things of each for you. फिर बताता है कि वो लोग उसको थैंक यू बोलते हैं, अल्बर्ट को बोलते हैं कि अंकल आपने अल्बर्ट वॉज ए मैन, ओके, तो बोलते हैं अल्बर्ट अंकल आपने बहुत अच्छा काम किया, ठीक है, मैं हम लोग आपको फाइव पेंस देंगे।
It is the fourth fence, something I can't do fraction, said Dicky. That's the seven of us, you see. तो डिक्की बोलते कि नहीं नहीं पांच नहीं, इसका पांच पार्ट नहीं होगा. पहले वो क्या बोलता है, ऑसवर्ड जो है, ऑसवर्ड क्या बोलता है कि हम लोग इसका पांच पार्ट करेंगे. ओके, पांच पार्ट करेंगे. तो क्या बोलती है यहाँ पर डिक्की, क्या बोलता है कि नहीं पांच पार्ट नहीं, यहाँ पर हम लोग सात लोग हैं तो सात पार्ट में ये डिवाइड होगा. Oh, of course, said Alice, and I say the buried after why don't him the odd something and we will for spend it. उसके बाद वो एलिस बोलते हैं नहीं, हम लोग को चाहिए कि हम लोग अल्बर्ट को कुछ ज्यादा दे, और फोर पीस यानी सेवन पीस अगर हम लोग करें इसमें से, तो थ्री पीस अल्बर्ट को दे और फोर पीस में से हम सब लोग, क्योंकि जो मेन काम किया है वो अल्बर्ट ने किया. वी ऑल एग्री टू डू एंड टोल्ड अल्बर्ट नेक्स्ट डे वी वुड ब्रिंग द सियर एज सून एज वी प्लान. He cheered up a little at the dad. His uncle wiped his face again. He looked like hot and began to put his coat and waistcoat. उसके बाद अल्बर्ट से वो लोग बोलती हैं, सब लोग मिल करके बोलते हैं कि अल्बर्ट ठीक है, हम लोग तुमको तीन पीसेस का देंगे और जितना जल्दी हो सके हम लोग तुमको देंगे, ये हम लोग शाम में तुम्हें ये देंगे. अल्बर्ट बोलता है ठीक है कोई बात नहीं. अल्बर्ट क्या करता है, अपने को काफी मेहनत किया हुआ था, पसीने से पूरा भीग गया, तो अपने कोट को उतारता है और वहां पर खड़ा हो जाता है. When he done the stop and picked up the something he held up and already hardly believe it is the quite true. It was another half crown to think that the wife should be too. Said he said in all my experience buried treasures I never heard of such a thing. वो लोग सब आपस में बात, मतलब जो राइटर बोलता है कि मैंने ऐसा कभी नहीं सुना था कि मतलब इतना बड़ा क्राउन हम लोग को मिल जाएगा, जो क्या है ट्रीजर्स है वो मिल गया हम लोग को, हम लोग बहुत खुश है. आई विश, और मन ने बोलता है काश Albert next year's uncle could come to reserve checking with regularly. He must have very sharp eyes, for Dora says he was looking just a minute before the very place and second half crown picked from up and she never saw it. वो बताते हैं, वहाँ पर राइटर बोलता है कि मैं खास अल्बर्ट हमारे साथ हमेशा रहते, इस काम को रेगुलर करते हमारे साथ, जैसे हम लोग पिक कर करके इधर उधर से फ्रीजर्स को ये निकालना चाहते हैं वो रहते हैं, क्योंकि उनका आंख जो है वो काफी शार्प था. और डोरा बताती है कि डोरा के नजर के सामने ही था वो जो मेटल मिला था उन लोगों को, डाइट मेटल जो ट्रीजर्स था, तो उसके आंख के सामने था, डोरा ने खुद बताया. लेकिन डोरा को वो नजर नहीं आया, वो नजर किसको आया, अल्बर्ट को आया. दास अल्बर्ट हमारे साथ इसी तरह से रेगुलर काम करता. ओके, दिस वाज आवर चैप्टर. ओके, इन दिस चैप्टर स्टूडेंट देयर आर सम क्वेश्चन आंसर्स एंड सम टिक द करेक्ट आंसर. ओके, योर होमवर्क इज रीड दिस चैप्टर, वॉच दिस वीडियो. And one more thing, please drop your name in the comment box if you are watching our video, and please be serious, okay, because we are going to take your attendance every day. This is very important, okay, and be serious because we are not making videos for us, we are making video for you. So please, I request you, drop your name in the comment box. Thank you, have a nice day.